नीलोत्पल फरवरी 2011 के रेखांकित स्तंभ में रेखांकित हुए थे और हमारे पहले द्वादश के कवि हैं। उसके बाद में उनके दो कविता संग्रह आए, अनाज पकने का समय और पृथ्वी को हमने जड़ें दी। नीलोत्पल को दो महत्वपूर्ण सम्मान, विनय दुबे स्मृति पुरस्कार और वागीश्वरी सम्मान प्रदान किया जा चुका है। नीलोत्पल की कोमल और पारदर्शी संवेदना जो है, जिसमें उनकी कविता उस गीत को गाना चाहती है, वो दरअसल मानवीय संबंधों की ऊष्मा की कहानी है। तो दोस्तों, सुनते हैं नीलोत्पल की कविताएं। नमस्कार मित्रों, आप सबसे मुखातिब हूं अपनी कविताओं के साथ। पहली कविता है पेड़। मैं नींद में डूबे इन पेड़ों के सफर पर हूँ। मैं नींद में डूबे इन पेड़ों के सफर पर हूँ। मुझे ढेर सारी पत्तियों ने ढक रखा है। मैं किसी के आगे या पीछे नहीं हूँ। मुझ में आकर सारे क्रम भंग होते हैं। मैं हिमालय से लेकर एंडीज पर्वत की सभी श्रृंखलाओं से बद्ध हूँ। मैं ग्वाटेमाला के जंगलों से नियाग्रा फॉल्स के झरनों तक फैला हूँ। मुझ में हर नदी सांस लेती है। मैं ही घास के मुलायम तिनकों से पत्तों के पीलेपन में नष्ट होता हूँ। मैं भरी पूरी जिंदा आवाजों का एक जंगल हूँ। मैं ही सन्नाटों में जीवन की एकाग्रता रचता हूँ। जड़ों की गहराइयों सा महीन और लंबा स्वप्न देखता हूँ। मेरी नींद अनंत सालों की साधना है। मैंने नींद में ही हवा रची है। भटके रास्तों पर मैं ही संकेत की तरह जगह जगह उग जाता हूँ। मैं ही उस अंतिम दृश्य में भी मौजूद हूँ, जो आंखों से ओझल होने के बाद भी हाथ की तरह लहराता है। मैं नहीं जानता जीवन का अंतिम सफर कैसा होगा, पर उस सफर में भी हरेपन की रोशनी बिखेरता अपनी छाया की शीतलता से ढके रखूंगा कब्रों की शुष्कता को। मुझ में असंख्य स्पंदन है। देवदार, नीलगिरी, शमी, बर्च, बरगद, पीपल, नीम और इनकी अनगिनत आवाजों लिए लोगों के बीच दाखिल होता हूँ। अनेक तरीकों से अनेकों बार मरता हूँ, जिंदा होता हूँ। यह श्रृंखला क्रम व्यापार चलता रहता है। बांस में फूकने पर जो लय बिखरती है, इस पृथ्वी पर मैं उसी लय में गुथा तुम्हारा अंतिम श्वास हूँ। मैं तुम्हारा अंतिम श्वास हूँ। धन्यवाद। अगली कविता है कवि। हे कवि, कविता का संबंध तुम्हारी उदासी और घाव से है, जन्मजात नहीं। हे कवि, कविता का संबंध तुम्हारी उदासी और घाव से है, जन्मजात नहीं। कविता तुम्हारी तर्जनी उंगली और अंगूठे में दबा एक संपृक्त रिश्ता है। तुम्हारी बेचैनी और पराजित उम्मीदों का एक अंतिम बिंदु। खुद का हार जाना भी कविता है। मृत्यु का अंतिम शब्द भी कविता है। जीवन में जहां जहां नाल गड़ी है तुम्हारी, कविता का अजन्मा नाता है। जहां से भी धकेले गए हो, उसी पथ पर हाँफती सांसों का स्पंदन है कविता। बर्च, चीड़ और पेड़, इनकी छाया और जड़ें ढक लेती है सारी कविताओं को। तुम उसी में अपने बिंब और प्रतीक ढूंढते हो। शहर की रोशनी धीमे होते ही तुम निकलते हो अंधेरे की यात्रा पर।
तुम्हारी कविता में रोशनी से ज्यादा अंधेरे हैं, रास्तों से ज्यादा मोड़। तुम उसी अपनी मृत्यु के इकलौते गवाह हो, जैसे रेगिस्तान में कीड़े की तलाश करती छिपकली। दिन रात भटकती है, तुम बार बार मरते हो। तुम्हारा जानना भी तकलीफ है, तुम सिर्फ अपनी असंतुष्टि में ही संतुष्ट हो। तुम्हारी यात्रा जितनी आगे बढ़ती है, तुम्हारे तजुर्बे कम पड़ने लगते हैं। किसी दिन यह जानना कि कविता ने तुम्हें अधूरेपन पर छोड़ दिया है, तुम इतने निस्सहाय हो जाते हो कि अपने अकेले होने की चीख भी उसमें शामिल नहीं कर पाते। कवि, यह इतना आसान नहीं कि तुम जाप करो और कविता को जीत लो। तुम अपनी प्रागैतिहासिक चेतना के अंतिम लक्ष्य हो। सिर्फ तुम्हारी अपूर्व मृत्युएं ही यह द्वार खोलती है। तुम इस रास्ते के एकमात्र बीज हो, जिसे अपनी देह छोड़ने का अभ्यास हमेशा करते रहना है। धन्यवाद। दोस्तों, हकीकत यह है